स्वकार्यवान माननीय सन्माननीय नारायण भाई पटेल, अर्बन बैंक फेडरेशन वाइस चेयरमैन અને રાજ્યના સહકારી આગેવાન ભાઈ શ્રી દોલતભાઈ, ભાઈ શ્રી જોશીભાઈ ચુનારીજી અને વિવિધ સહકારી બેંકોના પદાધિકારીઓ, સૌ પ્રથમ જે યુનાઇટ કંપની છે ઉસકો મેં ધન્યવાદ કરતા હું, ક્યુંકિ જો કામ अर्बन बैंक कोऑपरेटिव फेडरेशन का है, स्टेट कोऑपरेटिव यूनियन का है, उसकी चिंता करके उन्होंने हिंदुस्तान की सबसे बड़ी जो टेक्नोलॉजी संस्था है इंफोसिस टीसीएस, वो टेक्नोलॉजी को गुजरात की क्रेडिट सेक्टर के सहकारी लीडरों के सामने यहां ये लोगों ने रखी है। उसका इंटेंशन इज कि अपनी जो कोऑपरेटिव सोसाइटी है, संस्थान है, वो अद्यतन टेक्नोलॉजी से सुमाहितकार हो, वो टेक्नोलॉजी को इंप्लीमेंटेशन में लाए और आने वाली जो कॉम्पिटिशन है, जो मल्टीनेशनल बैंक आती है, प्राइवेट बैंक का भी नया नया लाइसेंस भी आने वाला है, तो उसके सामने कंपटीशन में कोऑपरेटिव संस्थान पीछे न रहे। इतना बड़ा इंटेंशन से इलाइट कंपनी और उनको उनका साथीदारों ने ये सीमित रखा है, तो इसलिए मैं उनको धन्यवाद करता हूं। मित्रों, मने તો સહકારનો જનરલ સબ્જેક્ટ કયું છે કે તમે સહકારી પ્રવૃત્તિના જનરલ વિશે કન્સેપ્ટ વિશે વાત કરો, કારણ કે બેન્કિંગના ઘણા બધા અહીંયા નિષ્ણાતો છે એટલે તમે જનરલ કન્સેપ્ટની વાત કરજો, અને સાથે સાથે અમને ચિઠ્ઠી આવી કે થોડું હિન્દીમાં પણ કહેતા રહેજો, એટલું ખાલી ગુજરાતી નહીં, એટલે બંને મિક્સ કરીને હું ચાલીશ। મિત્રો, સહકારી પ્રવૃત્તિનો જે હેતુ છે, કન્સેપ્ટ, વોટ ઇઝ ધ કન્સેપ્ટ ઓફ ધ કોઓપરેટિવ મૂવમેન્ટ, એ કન્સેપ્ટ છે એ શોષણ વિહીન સમાજ રચના જો કરવી હોય તો એ કરવાનું કામ એ સહકારી માધ્યમ દ્વારા થાય છે, અને એ સહકારી માધ્યમનો મુખ્ય હેતુ છે। નાત જાત ધર્મના ભેદભાવ રાખ્યા સિવાય જો રૂરલ ઇકોનોમી છે આપણી, ગ્રામ્ય ગ્રામ્ય ઇકોનોમી, નાના અને મધ્યમ વર્ગના લોકોનો આર્થિક અને સામાજિક ઉપાર્જન કરવાનું કામ એ આ સહકારી પ્રવૃત્તિને સોંપવામાં આવે છે, અને એ ઈરાદાથી આપણે આ કામ કરીએ છીએ। અને મિત્રો, ઇટ વોઝ એક્સેપ્ટેબલ પોઝિશન, તરીબન વિશ્વની 118 કન્ટ્રી ये समझा है, एक्सेप्ट किया है कि मास लेवल में अगर आपको रूरल इकोनॉमी डेवलपमेंट करना है, जो छोटे लोग हैं उसका, तो कोऑपरेटिव माध्यम इज द बेस्ट साधन, बेस्ट इंस्ट्रूमेंट, अने एना कारणे आज समग्र विश्व में 118 जेटला देशों आ प्रवृत्ति स्वीकार करे छे, एमांथी 98 જેટલા દેશો ભેગા થઈ અને આઈસીએનો રચના કરી છે, ઇન્ટરનેશનલ કોઓપરેટિવ એલાયન્સ, જેમાં 2008માં હું આઈસીએપીનો ચૂંટાયેલો વાઇસ ચેરમેન હતો અને 3 વર્ષ મેં કામગીરી બજાવી છે। મિત્રો, કોઓપરેટિવ નો જે હેતુ હતો કે રૂરલ ઇકોનોમી ડેવલપમેન્ટનો, તેનો સીધો દાખલો આપણે જોઈએ છીએ કે ગામડે ગામડે ખેડૂતોની સેવા સહકારી મંડળીઓ ઉભી કરવામાં આવી, એના આધારે ખેડૂતોને પોતાને જે ઇનપુટ જોઈએ, એ ધિરાણો, દવાઓ, બિયારણો, ખાતરો, એ બધું જ ગામથી ચીપ સસ્તા ભાવે અવેલેબલ થાય, એ
माध्यम एक कोऑपरेटिव बनी तभी जानो जो कि पहला का टाइम में जो शोषण 50% जी वधारे ब्याज वार्षिक भरता था ये आजे 3% ने 4% ने 5% से ही सेना आधार खेडू तो कितना खुश है 4% ने 6% कोई क्रेडिट ઈરાન માં જ અમને પોતાની ડિપોઝિટ ના 11% તમારે અર્થન બેંક માં મૂકી જાય તમે આપો પણ અમે જે સેવા સહકારી મંડળીઓ જે દીએ છે એ 4% ને 5% દીરવામાં આવે છે એમનો અલ્ટિમેટ વ્યાજ 4% પડે ત્યાં સાધન ની ત્યાં કોઓપરેટિવ ની જે તાકાત છે કે રૂરલ ઇકોનોમી ડેવલપમેન્ટ કરવાની છે ખેડૂતોના આર્થિક અને સામાજિક ઉત્થાન કરવાનું છે એનું કામ રૂરલ ફાઇનાન્સિંગ એજન્સી જે સ્થાપી એ કરી મિત્રો અહીંયા કોઓપરેટિવ બાબતે ઘણી વાતો થઈ હમણાં 19 તારીખે બેંગ્લોરમાં એક રૂરલ ડેવલપમેન્ટ માટેની એક જે ત્યાં ઇન્સ્ટિટ્યુટ હતી એના 25 વર્ષ પૂરા થયા એટલે સિલ્વર જ્યુબિલી ઉજવેલી જેમાં આરબીઆઈના ડેપ્યુટી ગવર્નર ગાંધી સાહેબ હતા નાબાર્ડના એમડી હતા કોઓપરેટિવ બેંક ઓફ ઇન્ડિયાના ચેરમેન તરીકે હું હતો અમારા અર્બન કોઓપરેટિવ બેંક ફેડરેશનના ચેરમેન તરીકે અભયંકરજી હતા અને ત્યાં અનેક નેતાઓ આ રિલેટેડ એટલા માટે હું તમને કહું છું ત્યારે આરબીઆઈ એમ કહ્યું કોઓપરેટિવની આપણે ઘણી બધી વાતો કરીએ છીએ કોઓપરેટિવ ડેવલપમેન્ટ કોઓપરેટિવ પણ તમારો જે રૂરલ એડવાન્સિસ છે એ ગ્રેજ્યુઅલી ઘટતું ગયું છે અને અત્યારે 20% આરે આવીને ઉભું છે વાત સાચી છે ફિગરમાં જુઓ 5 વર્ષ પહેલા આપણું ગામડાઓનું ખેડૂતોનું આખું ધિરાણ 1% હતું ધીરે ધીરે ઘટતું જાય છે એક્સેપ્ટેડ પોઝિશન છે પરંતુ લેવલ પ્લેઇંગ ફિલ્ડ આપે છે આપણને જે બેંકો નેશનલાઇઝ બેંકો પ્રાઇવેટ બેંકો જે છે એમને તમે ટાર્ગેટ આપો છો પ્રાયોરિટી સેક્ટર ધિરાણ તમારે આટલું કરવાનું છે અને એ લોકો એ ધિરાણ કરી દે છે કરવામાં પણ એમની બહુ ટેકનિકલ હોશિયારી છે જે મોટા ખેડૂતો છે એમને ધિરાણ કરશે નાના અને માર્જિનલ ખેડૂતો આપણે રાખવાના મોટા ખેડૂતોને મોટું ધિરાણ મલ્ટી નેશનલ કંપનીઓ અને ભારત સરકારની બેંકો કરે અને એ ધિરાણનો માંદા પડે વસૂલાત ન આવે તો ભારત સરકાર ફાઇનાન્શિયલ એમને હેલ્પ કરે અત્યારે જો તમે એનપીએ જે મોટી મોટી બેંકો રાષ્ટ્રીયકૃત બેંકો સ્ટેટ બેંક ઓફ ઇન્ડિયા થી માંડીને અનેક બેંકોના જે એનપીએ છે જયારે ડીસીસી અને સ્ટેટ કોઓપરેટિવ બેંકના એનપીએ વધી જાય તો એની જવાબદારી આપણી પોતાની વહીવટ કરતા હોય એટલે લેવલ પ્લેઇંગ ફિલ્ડ નથી મળતું આપણને એમને ટ્રીટમેન્ટ જુદી હોય છે આપણને ટ્રીટમેન્ટ જુદી હોય છે અને જે આપણો બેઝ હતો કે ભાઈ ગામડાઓમાં ધિરાણ કોઓપરેટિવ જે કોઓપરેટિવ ઘરે ઘરે પહોંચી ગઈ છે એના ધિરાણો ઘટતા જાય એમનું સૂચન સાચું હતું પણ એના કારણોમાં પણ પડવું જોઈએ કે શા માટે કોઓપરેટિવ બેંકોના ધિરાણો ઘટતા છે રૂરલ ડેવલપમેન્ટ મિત્રો એ રીતે જ આપણે વાત કરીએ તો નાગરિક સહકારી બેંકો પણ આજે ગુજરાતની જો આપણે વાત કરીએ તો લગભગ 33,000થી વધારે ગુજરાતની નાગરિક સહકારી બેંકોની ડિપોઝિટ છે અને 25,000 કરોડથી વધારે ધિરાણ છે જેમ ડીસીસી બેંકોનું રૂરલ ડેવલપમેન્ટ છે એમ શહેરી અને અર્ધ શહેરી જે વિભાગો છે તેની અંદર નાના ઇન્ડસ્ટ્રીઅલિસ્ટ નાના વેપારીઓ લોકોને ઘરગથ્થુ સાધનો માટે સરળતાથી એનો ઓછા વ્યાજે જો કોઈ લોન આપતું હોય તો એ નાગરિક સહકારી બેંકો છે અને એમાં પણ આપણે ઘણી બધી કામગીરી કરેલી છે તે જ રીતે
डेयरी क्षेत्र की बात करिए आपने तो गामडे गामडे दूध उत्पादक डेरी आपने उभी करी है, मालधारी भाइयों हो, उघड़ भाइयों हो, ये नाना ने सीमांत खेडू तो हो, ये लोगों ने पशुओं पालन कराई अने दूध उत्पादन करी डेरी सुधी पहुंचाड़ी है। अने आज गुजरात में रोज न 140 लाख लीटर दूध कलेक्ट थाय दर वीके એમને પેમેન્ટ કરવામાં આવે, એટલું જ નહીં માર્કેટ પ્રાઇસ કરતા વધારે પ્રાઇસ મિલ્કમાન ઉનકો દેતે હૈ, ફિર ભી જો અમૂલ હૈ વો ઉન્હોને લાસ્ટ યર 500 કરોડ પ્રોફિટ કિસાનો કો વાપિસ દિયા, પ્રાઇસ ડિફરન્સ ભાવ ડિફરન્સ ના કે वो रूरल डेवलपमेंट कौन कर रहा है क्या? मार्केट में जो प्राइस मिलता है मिल्क का वो प्राइस उनको दे दिया जाता है, हर वीक में उसको उसको कैश मनी दिया जाता है, फिर भी एक मिल्क में से डेयरी मिल्क मार्केटिंग फेडरेशन अमूल उसका घी बनाएगा, मक्खन बनाएगा, आइसक्रीम बनाएगा, पिज्जा बनाएगा, जो बनाएगा जो फिनिश गुड अल्टीमेट जो प्रोसेसिंग करके जो फंड अर्निंग होता है उसमें से 100-150 करोड़ रख के बाकी 500 करोड़ दे आर गिविंग बैक टू द एग्रीकल्चर दूध उत्पादक मंडली। क्या है कोऑपरेटिव को क्या करना है? अल्टीमेटली वी आर डूइंग द वर्क, जो किसानों है छोटे लोग हैं उसका आर्थिक और सामाजिक उत्थान का काम तो हम लोग कर रहे हैं। अच्छी बात है कि फर्स्ट टाइम इसलिए बोल रहा हूं कि सालों से मैं देखता था कि गवर्नमेंट की तरफ से कोई ऐसा प्रोत्साहित बात नहीं रहती थी, लेकिन आफ्टर द चीफ मिनिस्टर आनंदीबेन पटेल आने के बाद जो मिल्क में महिला मंडली है उसको 300 गज का प्लॉट और मकान बनाने के लिए 5 लाख रुपया रोकड़ा दिया है। कोऑपरेटिव के लिए बहुत खुशी की बात है। सालों था 20-25-40 साल पहले जब कोऑपरेटिव प्रमोट करने थी तभी गवर्नमेंट लैंड देती थी, बाद में बहुत प्रॉब्लम हो गया था, अभी थोड़ा शुरू हुआ है, अच्छी बात है। कोऑपरेटिव डेवलपमेंट करने के लिए अगर गवर्नमेंट भी प्रोत्साहित करे, क्योंकि ये दिस मोमेंट दीगा, ये मोमेंट ये काम अल्टीमेटली गवर्नमेंट का काम है जो कोऑपरेटिव मोमेंट कर रही है, सो दैट इज अ गुड साइन। ऐसी तरह इपको है, क्रिपको है, बारडोली शुगर फैक्ट्री है, दे आर नामांकन एशिया में जिसका नाम है, आज इनको 1200 करोड़ रुपया पर ईयर कमाती है। बारडोली शुगर फैक्ट्री पूरा एशिया में सबसे बड़ा प्रोडक्शन पर डे 1200 टन शुगर के मिलता है, फिक्सिंग करता है। तो ये ऑल आर हमारी सिद्धि है, लेकिन फिर भी अगर कोई अर्बन बैंक चली गई, कोई प्रॉब्लम आ गया तो टाइटल वही बजेगा, ये लोगों को कोई पूछता नहीं है कितना काम किया, कितना लोगों को उसको हेल्प हुई। लेकिन अगर कोई खामी आ गई, देखो भाई कॉर्पोरेट क्षेत्र में भी होता है, सरकार में भी होती है, और कभी कभी कोऑपरेटिव में भी कुछ होगा, क्योंकि अल्टीमेटली डेमोक्रेटिक प्रोसेस से उसका मैनेजमेंट होता है। आज ये कोऑपरेटिव का जो स्ट्रक्चर है, ये पूरा हिंदुस्तान में 6 लाख सहकारी समिति है, इसका 26 करोड़ सदस्य है। गुजरात की बात करें तो 72,000 कोऑपरेटिव सोसाइटीज है और 1 करोड़ 24 लाख जितना सदस्य उससे जुड़ा हुआ है। जब इतनी लार्ज संख्या में सोसाइटियां होती है तो कहीं कहीं मैनेजमेंट कमियां भी आएगी, लेकिन इससे जो उसको क्रिटिसाइजम हमको मिलता है वो
कभी कभी सेटबैक होता है। जो हमारी उपलब्धि है वो कहीं कोई पेपर में आप नहीं देखोगे। कोई नेता लोग नहीं बोलेगा। तो ये काम हमको खुद करना पड़ेगा। अपनी उपलब्धियां है जो हम सोसाइटी के लिए करता है, हम लोग को क्या मिलता है? सहकारी ऋषि देखो, त्रिभुवन दास से लगा के मदन रणछोड़ भाई से लगा के बहुत लोगों ने एक छोटे कमरे में बैठ के सोसाइटी खड़ी किया। आज पूरा एशिया में नाम है, इतनी संस्था बड़ी हो गई। तो दे आर द कोऑपरेटिव ऋषि। और कोऑपरेटिव किसके लिए है? जो कॉमन मैन है, जो रूरल अपनी गुजरात की जो इकोनॉमी है, पैरेलल कोऑपरेटिव से पैरेलल इकोनॉमी डेवलप हुई है। इसीलिए अमर सिंह चौधरी के टाइम में 3 दिन तक दुष्कार हुआ था, फिर भी कोई किसानों का आत्महत्या का बहुत कोई ऐसा इंसिडेंट नहीं हुआ था। दूसरे राज्य में देख लो, जो ड्रॉट होता है कुछ न कुछ आ जाता है तो सीधी इकोनॉमी पर असर होती है। हमारी पैरेलल कोऑपरेटिव माध्यम से लोग अर्न करता है। अरे कभी तो ये कोऑपरेटिव की ताकत है दोस्तों। ये जो नारायण भाई ने भी आपको बताया कि अभी हम भी खुश होते हैं। डॉलर भाई को बोलो, डॉलर भाई बोलेगा कि 5 साल पहले हमारी 25,000 करोड़ डिपॉजिट थे, अभी हम 33,000 करोड़ तक पहुंचे। ठीक है, 7-8 हजार करोड़ बढ़ गए, अच्छी बात है। लेकिन जो स्पीड से कॉम्पिटिटर आगे बढ़ रहा है, मैं आपको बताऊं, जब मैं एनसीआई का प्रेसिडेंट था 2007 से 10 तक, तो सारस्वत कोऑपरेटिव बैंक ने दिल्ली में ब्रांच किया, फर्स्ट ब्रांच इन दिल्ली सारस्वत कोऑपरेटिव। तो उसका जनरल मैनेजर और मैनेजर मेरे पास आ गया कि साहब आप तो एनसीआई पूरा एपेक्स बॉडी ऑफ द कंट्री है, हमने ब्रांच शुरू किया है यहां और हमको डिपॉजिट चाहिए। और हमारा मैनेजमेंट ने हमको 100 करोड़ डिपॉजिट का टारगेट फर्स्ट ईयर रखा है। हमने बोला अरे भाई 100 करोड़ कोऑपरेटिव बैंक में 10 करोड़ 20 करोड़ बढ़ता है तो ये तो जनरल बॉडी में नकारा बजाता है। 20 करोड़ बढ़ गई हमारी डिपॉजिट, आप 100 करोड़ एक ब्रांच में कैसे होगा? तो होगा, और आपसे 5 करोड़ लेके जाएंगे। तो ये कोई चेयरमैन मेरे पास नहीं आएगा, जनरल मैनेजर और अफसर आया। तो कोऑपरेटिव प्रोफेशनल मैनेजमेंट लाने की जिम्मेवारी चेयरमैन हम भी लोगों की होती है। ये जो पुराना कंसेप्ट है बैंक में 3-4 घंटा बैठ के बैंक चलाओ, बैंक चलाने का काम हमारा नहीं है। हमको नीति डिसाइड करना है, पॉलिसी करने का है, टेक्नोलॉजी लाने का है, बजट पास करने का है। प्रोफेशनल आदमी हर एक बैंक में होना चाहिए और उसको फ्री हैंड होना चाहिए। उसको टारगेट दो, इतना काम करना है, बताइए, जो जरूरत पड़े हम बैठे हैं पूरे बोर्ड। कई कई जगह में देखता हूं 10,000 लोन लेने के लिए भी एमडी चेयरमैन हां बोलेगा तभी मिलेगी, मैनेजर को कोई सस्ता नहीं होगी। तो उसमें से कब पारा हो गया? अगर आपको मल्टीनेशनल बैंक को प्राइवेट बैंकों से कॉम्पीट करना है तो उनका काम करने का तरीका तो देखो, उसका तो स्टडी करो। क्योंकि एग्जिट बैंक आ गई 5 साल में कितना करोड़, तो 40,000 करोड़ डिपॉजिट। कौन लोग है? तो सूट टाई वाला है, टाई पहन के घूमता है। अरे भाई आप बोलते हैं हम तो रूरल बेस है, हमारा सीधा मेंबरों से संपर्क है, हम पूरा डोमिनेंट आदमी है, और आप 10 करोड़ बढ़ाते हो। वो फॉरेन लोग वाला है जिसको स्टेट की लैंग्वेज भी नहीं आती है, ये हर साल 1,000 करोड़ बढ़ाता है। तो क्यों बढ़ाता है? कभी आपने विश्लेषण किया, कभी बोर्ड में डिस्कस किया कि हमारा में क्या देखना है? तो जो तरीका है देखने का, चलाने का, मैनेजमेंट का, उसमें आपको चेंज लाना होगा, तभी आप कंपटीशन में काम कर पाओगे
आज वो इलेट्स ने आपको प्लेटफॉर्म दिया है टेक्नोलॉजी का, क्योंकि आजकल टेक्नोलॉजी बिना नहीं चलेगा। जो कस्टमर्स है उसको सर्विसेज, इतना अच्छी सर्विसेज तभी आप दे सकोगे जब टेक्नोलॉजी अपग्रेडेड हो, सॉफ्टवेयर इंफोसिस टीसीएस का हो और हाईली एजुकेटेड पर्सन उनका मैनेजमेंट करता है। मैनेजमेंट मीन्स मैनेजर के लेवल। हम लोग को जैसे आरबीआई ने डाला था कि डीसीसी बैंक में डायरेक्टर होने के लिए ग्रेजुएट होना चाहिए, तो हमने हाईकोर्ट में पिटीशन डाली थी, अरे भाई फाइनेंस मिनिस्टर मैट्रिक चलता है, प्राइम मिनिस्टर मैट्रिक चलता है और हमारे डीसीसी बैंक में डायरेक्टर बनने के लिए ग्रेजुएट चाहिए, तो हाईकोर्ट ने रिक्वेस्ट कर दिया क्योंकि ये क्वालिफिकेशन नॉन ऑफिशियल के लिए नहीं होता है। लेकिन नॉन ऑफिशियल की कोठा सुन होती है और कोठासू से हम चलाते हैं, लेकिन अभी टेक्नोलॉजी इतनी अपग्रेड हो गई है कि उसको समझने के लिए टेक्नोलॉजी वाला आदमी आपके वहां हैंड होना चाहिए। आशा रखता हूं कि जो इलेक्ट कंपनी ने आपको टेक्नोलॉजी के साथ दिखाया है और सालों से डॉलर भाई और पटेल साहब सब काम कर रहे हैं बैंकों के आगे उठाने के लिए, जो रात दिन वो कैसे बैंकों कंपटीशन के पीछे न रहे, ये जो उनका स्वप्न है सब हम साथ में मिलके ये काम जरूर पूरा करेंगे। मुझे यहां बुलाया, दो शब्द बोलने के मौका दिया, इसलिए कंपनी और आप सबका आभार व्यक्त करता हूं। जय हिंद जय सरकार।